बावजू रहने की कोशिश करें बावज़ू रहना भी इबादत है रात को सोने से पहले भी वजू करके सोएं तो पूरी रात इबादत में शुमार होती है। इंसान शयातिन से बचता है ख्याल जो है नफसानी उससे छुटकारा हासिल हो जाता है दरुज शरीफ को कसरत से अपने विरद ज़ुबान रखें या हैयो या क्यों पढ़ते रहा करें अपनी आँखों की हिफाजत करें ये आँखों की हिफाजत हर गुना यहाँ से दाखिल होता है अंदर हमारे तो ये जो है ना हमारे कान ये गुनाहों के अंदर मसरूफ़ तो नहीं है इसके ऊपर गौर फिक्र किया करें कि मैंने किसी की बुराई सुनी है उसके लिए किसका इस्तेमाल किया कानों का किसी की तरफ आपने बुरी नज़र की तो किसका इस्तेमाल किया आंखों का किसी के बारे में बुरा ख्याल सोचा किसका इस्तेमाल हुआ दिमाग का किसी के साथ आपने हत्पाई की किसका इस्तेमाल हुआ हाथों का और वसल्लम फरमाते हैं कि जिसके हाथ और ज़ुबान से दूसरा मुसलमान महफूज नहीं वो मेरी उम्मत में से नहीं ये दीन हमने आसान समझा हुआ है ये समझना पड़ेगा इसके ऊपर कोशिश करनी पड़ेगी ये जो अंदर दुश्मन है हमारा नफ्स इसके साथ लड़ना है फरमाया कि हम जहाद असगर से जहाद अकबर की तरफ लौट रहे हैं साहबा कराम के सामने रसूल्ला वल्लम ने जब ये इरशाद फरमाया तो साहबा ने कहा यार रसूल अल्लाह ये इससे भी बड़ा कोई जहाद है काफरों के साथ लड़ाइयाँ हुई जंगें हुईं बंदे हमारे शहीद शे, हुए उनके बंदे इतने खून खराबे हुए इससे भी बड़ा कोई जहाद है आपने फरमाया हाँ ये जहाद बिलनफ्स है जहाद अकबर फरमाया कह फरमाया कि ये तो जहाद असगर है ये छोटा जहाद है इंसानों के साथ मैदान जंग में कुफार के साथ लड़ना क्या है छोटा जहाज़ जहाद असगर फरमाया जहाद अकबर जो है इससे बड़ा जहाद है और वह अपने नफ्स के साथ लड़ना है ये जो हमारे अंदर अल्लाह का दुश्मन है इसके साथ लड़ना है और इसको अल्लाह की अतात के ऊपर मजबूर करना है अति अल्लाह वरसूल हुक्म इलाही है अताात करो अल्लाह की और उसके रसूल की अतात करें अल्लाह की कैसे करें अल्लाह की अतात अल्लाह का जिसम नहीं अल्लाह का वजूद नहीं अल्लाह खाता नहीं पीता नहीं सोता नहीं जागता अल्लाह को हमने शादी करते नहीं देखा कारोबार करते नहीं देखा तो फिर अल्लाह की अदात कैसे करें तो साबित हुआ कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदात ही अल्लाह की अदात कुरान मजीद में लकुम फी रसूल अल्लाह उस हसना तुम्हारे लिए रसूल अल्लाह वसल्लम की ज़िंदगी सबसे बेहतरीन नमूना है ज़िंदगी गुजारने का तो जैसे हजूर ने ज़िंदगी गुजारी उस तरह गुजारने की कोशिश करें रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी ज़िंदगी में किसी का मजाक नहीं उड़ाया हम जब तक किसी का मजाक ना उड़ा लें ठा ले, ना कर लें हजत ना कर लें हमें उस वक़्त तक खाना हजम नहीं होता वजह वजह उसकी यह है हमने सीरतुलनबी को पढ़ा नहीं समझा नहीं और उस पर प्रैक्टिकल अमल नहीं कर सके करना पड़ेगा इसके बगैर छुटकारा नहीं है वरना जिंदगी है चार दिन की ये गुजर जाएगी ऐसे गुजार दें चाहे वैसे गुजार दें वलियाः कराम बुजुर्गान दीन क्या थे वो चलते फिरते कुरान की अमली तस्वीरें थीं उनको देख कर अल्लाह रसूल याद आ जाते थे मैं अपनी बात करता हूँ हजूर मलंगी बाबा सरकार वलियों के ताजदार आपकी कदस जो है ख्वाजा ख्वाज गान है शेख उमलमसलम है सखी साबर बे हयात कलंदर हज़रत सैदना ख्वाजा मुहमद दीन शाह चिश्ती निज़ामी अलमारूफ़ हज़ूर मलंगी बाबा ओलिया सरकार राजदार उकाड़ा शरीफ चिश्ती निज़ामी साबरी जियाई फ़खरी कादरी कलंदरी नक्शबंदी सोरवर्दी जुनैती अवैसी ग्यारह सलासल का फैस है आपके पास यहाँ महमद भी है मोहम्मद का दीन भी है मैंने रसुल्ला वसलम की ज़िंदगी को किताबों में पढ़ा मैं अपनी बात करता हूँ चालीस पचास साल की ज़िंदगी में मैंने रसूल अल्लाह को बहुत पढ़ा है मोहम्मद और रसूल अल्लाह सल वसम की सीरत की सैकड़ों किताबें हमने पढ़ी हैं हमने इसके ऊपर इम्तहान दिए हैं आपको पता ही है सारे तारफ आप देखते रहते हैं डिग्रियाँ हासिल की हैं डिप्लोमे हैं नशर वशात का, का काम तीस बत्तीस साल अल्लाह रसूल की तालीमत घर घर पहुँचाई हैं छपवाई हैं शाया करवाया है तो मैंने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारक को ख़ूब पढ़ा सीरत रसूल की किताबें पढ़ी आपके शब रोज़ को देखा लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को मैंने लफ्ज़ों में लिखा किताबों में देखा रसूल पाक को तो मैंने देखा ही नहीं चौदह सौ साल से किताबें लिखी आ रही थी उनके बारे में या उनके बारे में कुरान के अंदर आयतें देखी सूरतें देखी तो अमली तौर पर मुजस्म शक्ल जो मुझे नज़र आई हजूर नबी करीम सल वसम की वो अक्स मोहम्मदी हजूर मलंगी बाबा ऊलिया के अंदर देखा जिनकी हर हर अदा सुन्नत मुस्तफा ऐसे पिर तरीक़त पे लाखों सलाम हर अदा आपकी बनरे गैर मैंने देखा न्यूट्रल होकर देखा ये नहीं है कि हम पीरों की औलाद हैं नहीं ऐसे नहीं न्यूट्रल होके बहसीत एक महक्क बहसीत एक जर्नलिस्ट बहसीियत एक रिसर्चर बहसीत एक स्टूडेंट के मैंने तज़ज़िया किया बारह साल आपकी खिदमत में गुजारे कितना सा बारह साल पैदा हो गए तो हमने तस्वीरें मलंगी बाबा ओलिया देखी चेहरा है मलंगी बाबा देखा उन्हीं की आगोश में पले भड़े उनकी दाढ़ी से खेल उन्हीं की आगोश के अंदर परवरिश हुई तो बारह साल मैंने शब रोज़ हजूर मलंगी बाबा सरकार को देखा जिनका ये दरबार आलिया कितने साल बारह साल।, साल तो बारह साल में घर में जो बच्चा होता है ना उसके ऊपर असरात बहुत मुरतब होते हैं बड़ों के तो अल्लाह ताला के त करम से जिस भी मुकाम पर या जो भी कोई खसूसियत किसी को नज़र आती है इस नाचीज़ में तो ये हजूर मलंगी बाबा की तरबियत का नतीजा अगर कोई ख़ामियाँ वो मेरी अपनी खामियाँ होंगी लेकिन जो ख़ूबियाँ हैं ये सारा उनका फ़ैज़ रूहानी है तो मैंने अमली तौर पर देखा हमसायों के साथ सलूक उसकी अमली तस्वीर हजूर मलंगी बाबा ओलिया में देखी रसूल अल्लाह की किताबों में पढ़ी सिर्फ आंखों से नहीं देखी गुफ्तु इखलाकियात प्यार मोहब्बत बच्चों के साथ हुसने सलूक रिश्तेदारों के साथ सलूक मोहल्लेदारों के साथ सलूक एक अच्छा शहरी बनकर अल्लाह ने कैसे गुजारा एक शहरी भी तो थे ना मक्के के रहने वाले थे एक आम शहरी की हैसियत से नबूवत का ऐलान तो 40 साल के बाद किया है उससे पहले 40 साल क्या थे सदक अमीन सब आपको शरीफ उन नफ्स कहते थे कि ये बहुत शरीफ बच्चा है शुरू से बहुत नेक है ये कहते थे ना एल कुरैश उनके किसी का भतीजा था किसी के रिश्तेदार थे किसी के भांजे थे तो हजूर का जो करैक्टर है जो हजूर का किरदार है इसने मुतासर किया था दुनिया को जो कलमा पढ़ के मुसलमान हो गए किसी को नबी मानना है पैगंबर मानना है तो ऐसे नहीं को मान जाता पहले उनके सामने उनकी चालीस साल की ज़िंदगी थी चलना फिरना उठना बैठना गुफ्तु -गु, हर चीज़ जो थी वो उस पर किसी को कोई शक नहीं था आपके दुश्मन जो थे वो भी आपको सादक और अमीन कहकर पुकारते थे तो हज़ूर मलंगी बाबा सरकार की ज़िंदगी अलिया अल्लाह की ज़िंदियाँ ये रसूल पाक सल सल्ला के हकीकी वारिस होते हैं ये वारसुल वारसोलम्बिया हैं और इनकी सखावत देखें रसूल पाक की सखावतें हमने किताबों में पढ़ी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबियों की लेकिन हजूर मलंगी बाबा सरकार का लकब क्या है सखी साबर सखावत की इंतहा सबर की इंतहा बेनियाजी दुनियावी कोई तल तमा है ही नहीं ना लालच ना तमा ना कोई उगाड़ा के अंदर देख लें कोई प्रॉपर्टियाँ नज़र आती हैं कोई जायदाद कोई मुरबा कोई ज़मीन कोई मार्किट कुछ नहीं जो कुछ है आपके सामने है ये अल्लाह का घर है दरबार शरीफ है वो दर, वो, मस्जिद है लंगर 24 घंटे जा रही हैं सौ साल की तारीख़ है लाखों दुनिया लंगर खा खा कर जा रही है मैं तो ये देखी जा रहा हूँ पचास साल जब से मैंने आँख खोल ली है मैंने नहीं देखा कि कभी भी रोज़ाना चालीस पचास लोगों ने खाना ना खाया और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साहबा ने पूछा या रसूल अल्लाह सबसे अच्छा ये इस्लाम कौन सा है सबसे अच्छा और आला इस्लाम कौन सा है तो किसी के जहन में था हजूर कहेंगे नमाज किसी के जहन में था इबादत किसी के जहन में था तलावत कुरान जब हजूर ने जवाब था फ़रमाया वो इंतहाई और तलब है आपने फरमाया सबसे अच्छा इस्लाम है दूसरों को खाना खिलाना और ये सबसे अच्छा इस्लाम ओलिया कराम बुजुर्गान दीन के पास नजर आता है वो नहीं पूछते तेरा मसल क्या तेरा फ़िरका क्या तू तो कौन है जो भी आता है कहते है इसे दस्तर में बिठाओ खाना खिलाओ और मकसद क्या है सिर्फ़ एक ही मकसद अल्लाह और अल्लाह का रसूल राज़ी हो जाए, और कोई तमा नहीं है कोई लालच नहीं है तो ये जो ख़ान काहे हैं ये अल्लाह के रूहानी फैजान के सरचमे हैं ये मराकज़ हैं यहाँ से अल्लाह रसूल का फैज़ हजूर का नूर यहाँ से आके तकसीम होता है हज़ारों लोग आते हैं फैज़ पा के जाते हैं यकीन है कामल की दौलत से यकीन मोहकम अमल पे हैं मोहब्बत फ़ात फातः आलम जहाद ज़िंदगानी में हैं ये मर्दों की शमशीरें अल्लाह तम सबको अमल की तोफ़ीक़त फरमाएँ आपने मेरी बातों को सुना बहुत बहुत शुक्रिया शक्रिया अरहमल